ये इन्वर्टर हमारे पास ऐसी हालत में आया था, कस्टमर की गलती से लग गई इसके अंदर 440 वोल्ट की इनपुट एसी। जब भी हम इस इन्वर्टर में मेंस देते हैं तो जलने लगती है पीसीबी और आने लगती है बीप की आवाज। इसीलिए हमने इसको खोला और पीसीबी को बाहर निकाल लिया। सबसे पहले हम इसकी अच्छे से सफाई करते हैं और इसमें जो खराब हुए कंपोनेंट वायरिस्टर और ट्रांजिस्टर को बदलते हैं। अब इस पीसीबी को इन्वर्टर में कस के जब दोबारा इन्वर्टर को चेक करते हैं तो हमारा इन्वर्टर फिर से पहले जैसे हो जाता है। तो इस प्रकार हम अपने इन्वर्टर को बिल्कुल सही कर लेते हैं।